आप सबका फिर से एक नए ब्लॉग पे स्वागत है। सो दोस्तों, पिछले ब्लॉग में आप लोगों ने देखा कि मैं बैंगलोर आया हुआ था। तो वो ब्लॉग इतना लंबा बन गया था कि उसको पार्ट 1 कर दिया था। ये पार्ट 2 है। तो दोस्तों, इस ब्लॉग में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि मैं क्यों बैंगलोर आया। तो दोस्तों, मैं बताऊंगा बैंगलोर में इस वजह से आया ना, मैं यहाँ पर एक कंपनी में आया हूँ जिसका नाम है आई न्यूरॉन। ये एक एआई बेस्ड कंपनी है। यहाँ पर डिजिटल मार्केटिंग कोर्स वगैरह या फिर ड्रोन्स वगैरह ये सब सारा यहाँ पर बनता है। आप लोगों ने सुना होगा कि ड्रोन्स खरीदते हैं दिल्ली मुंबई में। तो अभी मैं जा रहा हूँ उसी कंपनी के ऑफिस में।